हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आपका स्वागत है। आप देख सकते हैं होंडा का गाड़ी है जो न्यू सॉकर है। जो इस सॉकर में दोस्तों आवाज़ आ रही है, खटखट वाला आवाज़ आने के कारण दोस्तों पिस्टन का पत्ती कभी टूट जाता है, नहीं तो पिस्टन का पत्ती ढीला होने की वजह से आवाज़ होता है। आज हम लोग इस सॉकर का आवाज़ ख़त्म करने वाले हैं। आवाज़ ख़त्म करने के लिए दोस्तों सबसे पहले आपको पिस्टन का सामने की तरफ से रड को काटना है। उसके बाद थोड़ा सा रड को घस के छोटा करना है, रिपीट करने के लिए। पिस्टन को काटने के बाद दोस्तों सिस्टम चेंज कर दीजिए और पत्ती पतला वाला टेम्पर वाइजर की जगह थोड़ा मोटा वाला दे दीजिए ताकि टूट ना सके। टूटने की वजह से आवाज़ आती है, नहीं तो ढीला की वजह से आवाज़ आती है। इस तरह से आप होंडा का रियर सॉकर का